हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप यू आर हैविंग अ वेरी नाइस डे and welcome to my first ever YouTube video, and today I'll be showing you a day in my life. But first let's have some coffee. मेरा हर दिन शुरू होता है कॉफ़ी के साथ. I cannot start my day without a cup of coffee. और साथ में I just love watching YouTube videos. And that's my cat. वो बहुत बदमाशियाँ कर रही हैं इधर से उधर. आज ब्रेकफास्ट मैंने किया हलवा पूरी का, courtesy of my fiance, that's him. I just love सवेरा की हलवा पूरी. If you've never tried it, just do so. अगर आप यहाँ नॉर्थ नाज़िमाबाद आए, just try सवेरा की हलवा पूरी. और उसके साथ ही कोई स्टॉल है जूस का, and we had apple juice. It was amazing. आज मैं अपनी खाला से मिलने जा रही हूँ. It was long overdue and I really love this greenery उनके घर के बाहर. ये मेरी खाला की बहुत प्यारी सी बिल्ली है. Her name is Mello. ये बहुत प्यारा सा बच्चा है. She has black and brown fur और बहुत फ्रेंडली है. मेरी गोद में आके बहुत आराम से बैठी हुई थी. बहुत प्यार करा है इसने मुझसे. I was so in love. Look at her eyes. और ये बहुत सारे पैरट्स. Now we're just hanging out, chilling. By the way, I did not know Madhuri Dixit is still acting. She looks so pretty. ये मेरी प्यारी सी कज़न जो चाय उसने बना के दी. I was so grateful. My khala then showed me around town. ये कैंट में कोई राउंड अबाउट है. यहाँ पे सारे monuments उन्होंने रेप्लिका उसका बनाया हुआ है, which was very nice, very beautiful. यहाँ पे बहुत सारे बच्चे आके खेल भी रहे थे. I thought it was very pretty. अभी हम एक और रिलेटिव के यहाँ आए हैं. दे लिव नियर बाय. उनके यहाँ बहुत प्यारी सी ट्विंस हैं माशाल्लाह से, और दोनों बहुत बदमाशियाँ करी थी. दैट्स देयर कैट. एक और कैट, कोई बहुत प्यारा सा बच्चा है. इसने नेम गब्बर. ये हम सब देख रहे थे कि मेरी खाला ने क्या क्या प्लांट्स ग्रो किए हुए हैं अपने बैकयार्ड में, which was very amazing. I was so impressed. मूली लगाई है, वो सरों लगाई है. बीज है क्या लगा रहे हो? माली लाता है और मैं उसे पैसे देते हैं हम. और वो सरसों. ओह, ये चीकू लग रहा है यहाँ पे. हाँ, चीकू लग रहा है. वाओ, चीकू है और ये बेर है. ये दरख्त देखें माशाल्लाह. Now it was time to say goodbye. और मैं यहाँ मैंने को खुद हाफिज़ करी थी बिकॉज मैं इसको सबसे ज़्यादा मिस करने वाली हूँ. On our way back, I realized कि NED यूनिवर्सिटी बहुत लाइट अप हुई थी और it was probably convocation time. So good luck and congratulations to all of you. और ये मेरी बिल्ली जब मैं आई, she immediately sniffed another cat on me. Busted. That's it for today. Bye guys. Thanks for watching. Please like and subscribe to the channel.